नहीं लिखा हूँ आवाज की सीधी आ रही आ जा। यार साइड हो जाओ यार, साइड हो जाओ। सच बताता हूँ, इतना तेज हवा आएगा ना इधर, सोचोगे यार। गाड़ी में बैठो ना। These people are watching a massive avalanche in Nagar Valley, Pakistan. As they're watching the avalanche, it starts to turn into a snowstorm as they scramble to find safe ground. Take a look. ये सारी बर्फ है। बना रहे हैं ना हाँ छठी बहुत सी सजी यार याला या रखना दे या बस हो गई रे ओ चाट से लवा ये चाट काफी दे हिंद जान इसको पता है कितने अलवारू हमारा ये सारा बर्फ है खतरनाक जेट का बोल भी अंदर आ जा बोल लोगो चाट वो तो मोर गिरते भी ये सारा Luckily, no one was injured. Head back tomorrow for another episode of Did That Just Happen?